कॉमेडी वीडियो में फ़नी साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से लेते और कैसे लगाते हैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको वीडियो की एडिटिंग करना सिखाएंगे। आपको फ़नी वीडियो, कॉमेडी वीडियो बहुत पसंद है और आप दूसरों की वीडियो पे सिर्फ लिपसिंग करते हो, उनकी कॉपी करते हो, तो ऐसा करना छोड़ दीजिए, क्योंकि ऐसा आप करते रहोगे तो कभी ना कभी चैनल आपका डिलीट हो सकता है। यूट्यूब के नए नए अपडेट्स आते रहते हैं, जिनमें यूट्यूब बताता रहता है अगर दूसरों की चीज़ अगर आप यूज करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा अपने चैनल में यूज करोगे तो आपका चैनल डिलीट कर दिया जाएगा। इसीलिए आप इन सब से बचो। जितना बचोगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए, आपके चैनल के लिए। नहीं, आपके दूसरों पे अगर कॉपी करते रहोगे तो कभी न कभी चैनल डिलीट हो जाएगा। अब आप सोचोगे ऐसा तो सभी करते हैं, ऐसा सभी करते हैं। यूट्यूब अभी नहीं कर रहा है तो आगे चल के जब आपके सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, 50,000, 60,000 या 1 लाख हो जाएंगे, और आपकी अर्निंग भी अच्छी खासी वीडियो से कमाई भी होने लगेगी, उसके बाद चैनल डिलीट होगा तो समझो कितना दुख होगा। आप लोग समझ सकते हो। इसीलिए आप ऐसी गलती ना करें। अगर आप अपना आवाज़ में वीडियो बना के डालें तो ज़्यादा अच्छा है। तो इससे धीरे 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 आप ग्रो करेंगे, लेकिन एक दिन कामयाब ज़रूर होंगे और कभी भी आपका चैनल डिलीट नहीं होगा। इसीलिए अपनी आवाज़ में आप वीडियो बनाइए और उसमें साउंड इफ़ेक्ट लगाइए। किस तरह से साउंड इफ़ेक्ट लगाते हैं आज मैं इस वीडियो में बनाने। कॉमेडी वीडियो को पहले अपने सादा कैमरे से बना के रख लो, फिर उसमें साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं आइए इस वीडियो में आप सभी को बताने वाली हूँ मैं। ठीक है, चलिए। चलने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नए हैं तो, और बेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक कमेंट प्यारा सा ज़रूर करें। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कैसा नहीं ये ज़रूर बताएं कमेंट करके। चलिए चलते हैं, अब फटाफट से बताते हैं, क्योंकि सारा कुछ एडिटिंग के बारे में बताएंगे तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। इसलिए बिना स्किप करे देखना, तभी आपको समझ में आएगा। भागा भागा के मत देखना, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। चलिए चलते हैं। मैं यहाँ पे लगाती हूँ स्क्रीन रिकॉर्डर, आपको फिर बताती हूँ। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे लगा दी है स्क्रीन रिकॉर्डर, और स्क्रीन रिकॉर्डर लगाने के बाद मुझे चलना है सबसे पहले गूगल पे चलना है। गूगल पे चलिएगा। गूगल पे सबसे पहले आपको बताएंगे कि ये साउंड इफ़ेक्ट कहाँ पर मिलते हैं। ठीक है, जहाँ से आप डाउनलोड करोगे, यहाँ से आप सर्च कीजिए। देखिए, माई इंसर्ट्स, माई इंसर्ट्स, ये आप सर्च कीजिए। देखिए मेरा आ गया है इस तरह से। ये रेड रेड जो बना हुआ है, इसी को करेंगे क्लिक। इसी को क्लिक करते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे साउंड आ गए हैं। देखिए मैं आपको चला कर भी दिखाती हूँ। थोड़ा आवाज़ कम कर लें। देखिए यहाँ पे आपको जो भी साउंड पसंद है वो आप यहाँ पे साउंड ले सकते हो, जो आपको ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए कितने सारे साउंड दिए हुए हैं। देखिए कितने सारे साउंड, ये सारे साउंड हैं जो हम अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। चलिए फटाफट से आपको एक साउंड ले लेते हैं। मैंने तो पहले से ही डाउनलोड करके रखे हैं, आपको बताने के लिए सिर्फ एक मैं डाउनलोड कर रही हूँ। चलिए हंसी वाला कर रहे हैं, ठीक है। देखिए ये हंसी वाला साउंड इफ़ेक्ट है, ये सभी में लगता है। चलिए ये इसको हम बताते हैं आपको डाउनलोड करके। देखिए ये 3 जो निशान बने हुए हैं, ये टिक लगा के दिखाते हैं आपको फटाफट। देखिए ये 3 जो निशान बने हैं, इसमें जो सबसे ये वाला है, ये शेयर का सबसे लास्ट वाला जो शेयर का है, इसी शेयर पे करो क्लिक। इस शेयर पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे, हमने क्लिक कर दिया है। अब ये आ गया है हमारी प्रोफाइल पे। देखिए ये रहा प्रोफाइल। देखिए ये
फाइल्स बाई गूगल। यहाँ पे इसी प्रोफाइल में सारा कुछ डाउनलोड हो जाएगा। चलिए इसी प्रोफाइल पे करते हैं क्लिक। इस पे हमने क्लिक कर दिया है तो यहाँ पे हमारा साउंड इफ़ेक्ट देखिए डाउनलोड हो चुका है। देखिए इतने सारे हमने डाउनलोड कर रखे हैं, ये रहे। यानी कि जो हमें ज़रूरत थे वीडियो के वो हमने सारे डाउनलोड करके यहाँ पे रखे हैं। देखिए इतने सारे रखे हैं। ये डाउनलोड हो गया है, आपके सामने डाउनलोड किया है। इसी तरह से डाउनलोड करना है। अब चलते हैं प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे चलने के बाद आपको BN ऐप डाउनलोड करने हैं। देखिए ये हमारा डाउनलोड है, ये देखिए BN ऐप। इसको आप डाउनलोड कर लीजिए और हम इसी से वीडियो अपनी एडिट करते हैं, इसी ऐप से। चलिए चलते हैं। और एक वीडियो आप बना के रख लीजिए पहले से, जो आपको एडिटिंग करना है। जो मेरी एक वीडियो बनी रखी है, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, उसी को हम एडिट करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, ये कैंची वाला है, इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद ये सेव है, सेव पे क्लिक करते हैं। सेव करने के बाद देखिए यहाँ पे हमें वीडियो को ढूंढ लेना है कि कौन सी वीडियो है जो हमें एडिटिंग करनी है। ठीक है, देखिए हमने एक वीडियो ले लिया है, ये वाला वीडियो है। इसको हम करते हैं एडिट, आपके सामने एडिट करके दिखाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आ गया है। अब देखिए सबसे पहले आपको ये वीडियो की मैं आवाज़ सुना देती हूँ, बिना एडिटिंग का है। क्योंकि मैं जब जब सोचती हूँ ना, छत पे बैठ के सोचती हूँ। ये बिना एडिटिंग की आवाज़ है, देखिए। और इसका जो फालतू पार्ट है इसको हम कर देते हैं यहाँ पे डिलीट। देखिए नीचे डिलीट वाला ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद अब हमें ये पता करना है कि हमें साउंड कहाँ पे लगाना है। सोच हमेशा ऊंची रखनी चाहिए। एक साउंड हमें यहाँ पे लगाना है। देखिए साउंड के लिए चलना, ये म्यूजिक वाला ऑप्शन बना है, इसी म्यूजिक पे करना है क्लिक। उसके बाद म्यूजिक के बाद ये लिखा है माई म्यूजिक, ये रहा माई म्यूजिक। ऊपर देखिए कोने पे माई म्यूजिक, उसी माई म्यूजिक पे करना है क्लिक। उसके बाद देखिए म्यूजिक लाइब्रेरी, ये रहा। जितने हमने म्यूजिक वहाँ से डाउनलोड किए हैं, हमारे सारे साउंड इफ़ेक्ट यहाँ पे आ गए हैं। तो म्यूजिक लाइब्रेरी पे करना है क्लिक। उसके बाद देखिए कॉपीराइट आ सकता है, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा सा सुनाऊंगी, ज़्यादा नहीं, आवाज़ कम करके। देखिए जो हमने डाउनलोड किया था हंसी वाला, वो यहाँ पे आ गया, देखो है। ये साउंड इफ़ेक्ट हम लगा देते हैं, ये वाला ठीक रहा। देखिए ये हमने ले लिया है। और कहाँ पे लगाना था, रुको फिर से चला के देखते हैं। और जितना बड़ा आपको रखना है उतना ऐसे खींच दीजिए, यहाँ से खींच देते हैं। लग गया है, साउंड लग गया है। अभी मैं आपको पूरा एडिट करके आपको दिखाती हूँ, क्योंकि मैं जब जब अब यहाँ पे एक दूसरा साउंड लगाती हूँ। देखिए ये म्यूजिक वाला है, इसी पे करते हैं क्लिक। फिर ये माई म्यूजिक, इस पे करते हैं क्लिक। ये माई लाइब्रेरी, इस पे करते हैं क्लिक। उसके बाद यहाँ पे दूसरा लगाना है। हाँ यही वाला सही है, ये वाला सही है। ठीक है, ये ले लेते हैं हम। और यहाँ से कम ज़्यादा आवाज़ होती है, अगर बीच में कहीं लगाना है तो ये आवाज़ कम कर दीजिए। ये वाला है ना, यहाँ से आवाज़ कम ज़्यादा करते हैं। अगर लास्ट में लगाना है तो फुल आवाज़ ही चाहिए, क्यों लास्ट में, तो ये आवाज़ फुल रखिए। इसीलिए बीच में लगाएंगे तो थोड़ा सा कम कर देते हैं। ठीक है, अब ये नीचे ओके कर दिया है। ओके करने के बाद अब सुनाते हैं फिर से। चलिए अब यहाँ पे लगेगा हंसी वाला म्यूजिक। फिर से चलते हैं म्यूजिक पे, माई म्यूजिक, माई लाइब्रेरी। अब यहाँ पे लगाते हैं हंसी वाला। ठीक है,
चलिए ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। ये वाला लेते हैं। ये इसके सामने देखिए यूज लिखा है, यहाँ यूज पे क्लिक करेंगे तभी ये हमारी वीडियो में पहुंच जाएगा। तो ये साउंड लास्ट में लगाएंगे तो इसका आवाज़ कम नहीं करेंगे, फुल आवाज़ रहेगा, ठीक है। ये नीचे करते हैं, देखिए ये सही का निशान लगा है, यहाँ पे करते हैं क्लिक। क्लिक करते ही हमारा लग गया है। अब इसको हम सुनाते हैं। क्योंकि मैं जब जब सोचती हूँ ना, छत पे बैठ के सोचती हूँ। देखिए लग गया है। थोड़ा सा हम इसको आगे खिसका देते हैं, क्यों लास्ट में है। आगे खिसका दिया है। अब देखिए छत पे बैठ के सही है। इसी तरह से हम अपनी वीडियो की एडिटिंग करते हैं। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसको हमने निकाल दिया है। अब हमारी वीडियो ये एडिटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पे देखिए ऊपर निशान होगा, ये देखिए आपको टिक लगा के दिखाती हूँ। ऊपर देखिए ये सही का निशान बना है, ये रहा। ये देखिए ऊपर कोने में, इसी कोने को टिक करेंगे तो हमारा वीडियो डाउनलोड हो जाएगा, गैलरी में पहुंच जाएगा। देखिए इस पर हम करते हैं क्लिक। क्लिक करते ही अब इस पर क्लिक करते हैं एक्सपोर्ट। अब ये हमारा वीडियो डाउनलोड होके गैलरी में पहुंच रहा है। देखिए हो गया है। छोटा सा कुछ सेकंड का वीडियो होता है ना, तुरंत डाउनलोड हो जाता है। हो गया है। अब चलते हैं गैलरी में, आपको दिखाते हैं। डाउनलोड होके पहुंच गया है। देखिए ये रहा। सोच हमेशा ऊंची रखनी चाहिए, क्योंकि मैं जब जब सोचती हूँ ना, छत पे बैठ के देखिए हो गया है। ये हमारी वीडियो की एडिटिंग हो चुकी है। इसी तरह से आप अपनी वीडियो की एडिटिंग कर लीजिए और एडिटिंग करके इसी तरह से आप अपने फ़ोन में डाल लीजिए, तो आपके वीडियो पे कॉपीराइट नहीं आएगा, कोई भी चैनल पे ख़तरा नहीं होगा। और इसी तरह से आप वीडियो बनाओगे तो धीरे धीरे आपके व्यूज़ बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे और कभी भी चैनल आपका डिलीट नहीं होगा, ना ही कॉपीराइट आएगा, ना ही कोई टेंशन होगी। निश्चिंत होकर आप अपने चैनल पे काम कीजिएगा। आई होप आपको हमारा वीडियो समझ में आ गया होगा। और जब तक समझ में ना आए बार बार आप इसको देखिए और अच्छे से सीखिए। इसी तरह से आप अपने साउंड इफ़ेक्ट अपनी वीडियो में लगाइए और अपना खुद का वीडियो बनाइए। दूसरों के वीडियो पे कॉपी करना छोड़ दीजिए, ठीक है। आई होप आपको हमारी जानकारी समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं, मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।